अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, जय हिंद, जय भारत। मैं हूं आपका दोस्त समीर रज़ा। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल कबूतर एनी टाइम में। वेलकम है आपका दोस्तों, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं। ये जो इंजेक्शन आप देख रहे हैं, ये मैंने जो वीडियो बना रहा हूँ आज, ये नज़ले के मुताबिक है। जो कि जैसे कि कबूतर को नज़ला हो जाता है, खांसी होता है, या मुंह में उसके राला बन जाता है, या उसकी आंखें दुखने लगती हैं, उस चीज़ के लिए ये इंजेक्शन है। और 101% रिजल्टेड है। आप एक बार इस्तेमाल करें, फिर उसके बाद आप हमको बता सकते हैं कि इसका रिज़ल्ट कैसा था। और मैंने कई बंदों को इसका यूज़ करवाया, इस इंजेक्शन को, और उसका रिज़ल्ट बहुत बेहतरीन रहा। तो दोस्तों, आप भी इस्तेमाल करें या फिर हमें बताएं कि हाँ भाई, इसका रिज़ल्ट कैसा है। दोस्तों, ये लगाने का तरीका जो है वो मैं आपको बताऊंगा अभी। तो दोस्तों, ये नज़ले के लिए और खांसी, ज़ुकाम और बहुत सारी चीज़ों के लिए ये इंजेक्शन, ये आपको इसके लिए आपको ये वाला इंजेक्शन लेना पड़ेगा। सिरिंज लेनी पड़ेगी, बच्चे वाली मिलती है ये, ठीक है, देख लें। और ये इंजेक्शन है, इस पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है मिकासीन। मिकासीन आप देख सकते हैं लिखा हुआ, ठीक है, INJ। ये इंजेक्शन है, तो आपको ये लेना पड़ेगा, और के साथ ये सिरिंज भी लेनी पड़ेगी दोस्तों, ठीक है। तो लगाने का तरीका मैं आपको बताता हूँ, मगर जो भाई मेरे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें चैनल को, और वीडियो को लाइक करें, और कमेंट्स भी कर सकते हैं दोस्तों। तो आइए तो फिर शुरू करते हैं। हमें कबूतर के कैसे लगाना है ये इंजेक्शन, और कितना लगाना है। तो लगाने से पहले आपको बता देता हूँ, जिसकी ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो, नज़ला ज़्यादा हो, तो आप ये देख सकते हैं 5, ये आपको दिखाई दे रहा है नंबर 5, ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये 5, 0.5, इतना जो है आपको कबूतर के लगाना है, ठीक है। ज़्यादा जिसकी कंडीशन ख़राब हो, ठीक है। नॉर्मल है, शुरुआती है, तो 3 पॉइंट लगा सकते हैं, और बच्चा है तो 2 पॉइंट्स लगा सकते हैं नज़ले में। ये लगाएंगे हम सुबह और शाम, 3 दिन का ये कोर्स है। इंशाल्लाह आप लगाएं तो आप कहेंगे कि हाँ भी इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है, ठीक है दोस्तों। अब मैं आपको लगाने का तरीका बताता हूँ अपने नए शौकीन भाइयों को। हाँ तो दोस्तों, इस कबूतर को बहुत ज़्यादा नज़ला है, ये आप पहले कबूतर का शौक़ भी कर लें। मेरा बहुत अच्छा कबूतर है ये। नज़ले में होता क्या है, कबूतर पर भी ख़राब लाता है, अपनी उड़ान भी नहीं देता है। देखो, इसकी मैंने के लिए उखाड़ दी थी, ये सब पर उखाड़ दिए थे जो कि ये ख़राब लाया था नज़ले में। अब इसकी तकरीबन अच्छी आ रही हैं। इसके मैं आज लगाऊंगा ये इंजेक्शन, और आपको दिखाऊंगा कि लगेगा कैसी है, ठीक है दोस्तों। आप बने रहें और देखें कि इंजेक्शन लगता कैसी है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया कबूतर ये। और इसके आज इंजेक्शन लगाएंगे हम, सुई लगाएंगे, कैसे लगती है। ये यहाँ जो होता है, इसका सीना जो होता है, जहाँ गोश होता है, या इसकी खाल में ये इंजेक्शन लगेगा, ठीक है। ये मैं पूरी तरीके से दिखाऊंगा कि ये इसकी इंजेक्शन लगेगा कहाँ, कैसे लगेगा, किस तरह लगेगा। इसकी कंडीशन जो है तकरीबन बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसलिए हम इसके इंजेक्शन 3 पॉइंट लगाएंगे, ठीक है। तो आप देखें कि इंजेक्शन लगता कैसे है। आप इंशाल्लाह एक बार लगाएंगे तो बताएंगे कि हाँ भी इसका रिज़ल्ट बहुत बढ़िया है। ये आप देख सकते हैं, नज़ले की वजह से इसके पर भी बहुत ख़राब आए थे, ठीक है, बहुत ज़्यादा बेकार था ये। तो अब हम लगाते हैं इसके इंजेक्शन, ठीक है। ये मैंने इसमें ले ली है दवाई, अब हम लगाएंगे, और आप देखेंगे कि हाँ भाई कैसे लगता है। आप सीखें कि इंजेक्शन लगता कैसे है कबूतर के, ठीक है मेरे भाइयों। तो इसी तरह बने रहें। तो दोस्तों, आप देखिए इंजेक्शन मैं कैसे लगाता हूँ। आपको इसी तरह इसके इंजेक्शन लगाना है कबूतर के। ये इसके यहाँ से पर हटा लें, इसके इस तरह से पर हटाएं, साफ़ करें, और उसके बाद आप इंजेक्शन कबूतर के बड़े ही आराम से लगा सकते हैं। ये आप देख रहे होंगे कबूतर को, और ये हमने इस तरह से इसके सुई डाली,
इसके पर बहुत ज़्यादा हैं, दिक्कत हो रही है। चलिए ये इस तरह हमने इसके इंजेक्शन लगा दिया है। ठीक है दोस्तों, आपने अभी देखा कि किस तरह से इंजेक्शन लगता है। आप देख सकते हैं, मैं एक बार आपको दिखा दूं। ये इसके लग चुका है, बिल्कुल बहुत क्लियर तरीके से, साफ़ सुथरे तरीके से लग चुका है। ठीक है, नहीं कोई ज़ख़म है, नहीं कुछ है। अभी इसी तरह से सुबह शाम इसके लगाना है कबूतर के। ठीक है, आप देखेंगे 3 दिन के बाद आपका कबूतर जो एकदम फ्रेश हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए थैंक यू, और चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें इस वीडियो को। ठीक है दोस्तों, आने वाली वीडियो के लिए वेट करें।